हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं स्कूल कैंटीन में मिलने वाली आलू मटर की पेटीज। उसके लिए हम पहले आलू का मसाला रेडी कर लेंगे, फिर मैदे का सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे, फिर साटा तैयार कर लेंगे जिसमें घी, मैदा और कॉर्नस्टार्च डाल के मिला लेंगे। मैदे की लोई बना के बेल लेंगे और साटा लगा के उस पर परत लगाते जाएंगे। फिर इसको चौकोर शेप में काट लेंगे और आलू का मसाला भर के इसको तेल में फ्राई कर लेंगे और हमारी कैंटीन की तरह पेटीज बनके तैयार है।